शहर में लोग चिंता में हैं कि कल हम जिंदा रहेंगे कि नहीं, और गांव के लोग अचार बना रहे हैं अगले साल खाने के लिए। कभी कभी दिल करता है कि फेसबुक छोड़ दे, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम भी त्याग दे। फिर आत्मा से आवाज आती है, पागल हो गया है क्या? इस भरी जवानी में कहाँ धक्के खाएगा? पहले लड़की देखने जाते थे तो लड़की की छोटी बहन को छुपा देते थे ताकि लड़का उसे पसंद न कर ले, लेकिन आजकल तो इतनी सुंदर सुंदर सांस है, अब तो सांस को भी छुपा कर रखना पड़ेगा। लोग होटल में जाकर खाने का स्टेटस ऐसे लगाते हैं जैसे हम लोग घर में सीमेंट और रेत खाते हैं।